अगर लोग तुम्हारा मजाक उड़ा रहे हैं तो एक बात याद रखना, जिन लोगों ने तुम्हें आज सीरियसली नहीं लिया, कल वही तुम्हारी सक्सेस की बात करेंगे। लोग तुम पर इसलिए नहीं हंसते क्योंकि तुम वीक हो, वो हंसते हैं क्योंकि उन्होंने खुद कभी कोशिश नहीं की। याद रखना, जब तक रिजल्ट नहीं आता दुनिया तुम्हें डाउट करेगी, और जिस दिन रिजल्ट आ गया वही लोग कहेंगे हमें पता था पहले से। इसलिए अपनी एनर्जी लोगों को जवाब देने में मत लगाओ, अपनी सक्सेस को जवाब बनने दो। और जिन लोगों ने तुमसे कहा था कि तू नहीं कर पाएगा, उनके लिए सिर्फ एक मैसेज है, इंतज़ार करो, जवाब मेरी सक्सेस देगी। अगर तुम्हें भी लगता है कि एक दिन रिज़ल्ट ही सबसे बड़ा जवाब होगा तो फॉलो ज़रूर करना।